हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज कुलदीप शर्मा एंड यू वाचिंग के एस टिप्स चैनल। जो हमारा टॉपिक है वो है एसी का जो इंडोर यूनिट होता है वो ठंडी हवा नहीं मार रहा है और साथ में ही आवाज़ कर रहा है और साथ में ही साइड से पानी भी आ रहा है। तो उसका जो मेन कारण होता है कि जो आपकी सर्विस है वो प्रॉपर तरीके से नहीं हुई है। जहां आपका जो एसी है 4-5 साल से आपने नीचे तार के मेजर सर्विस करवाई ही नहीं है, तो इसलिए जो कूलिंग है कम हो जाती है और साइड से पानी भी आने लग जाता है। यहाँ पे हमारे पास ऐसी ही कंप्लेंट आई है और वो एसी हम खोल के अपनी शॉप पे लेके आए हैं। उसका ओनली इंडोर यूनिट लेके आए हैं और उसका जो कॉइल है बिल्कुल ही गंदा था, बिल्कुल ही साफ़ नहीं था। केमिकल डालने के बाद, सर्विस करने के बाद जो इसका वाटर है वो साइड से लीक होने लग गया था, तो इसलिए इसको उतारना पड़ा। जो इसकी ट्रे होती है उसके अंदर कचरा आ जाता है, वो ब्लॉक हो जाती है, इसलिए इसको नीचे ही उतार के आपको साफ़ करवाना पड़ता है। ये आपकी रिक्वायरमेंट नहीं है, ये आपकी मजबूरी होती है। इसको खर्चा भी यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ जाता है। जो नॉर्मल सर्विस होती है 500 में होती है और इसकी उतार के सर्विस करने में थोड़ा सा खर्चा बढ़ जाता है, बट इसके साथ आपका जो एसी है प्रॉपर न्यू हो जाता है। यहाँ पे ब्लोअर होता है, ब्लोअर को भी निकाला जाता है, पीसीबी को भी निकाला जाता है और बॉडी को भी निकाला जाता है, मोटर को भी, और जो कॉइल है उसको भी बिल्कुल अलग अलग पार्ट करके उसको क्लीन किया जाता है। तो एयर का जो फ्लो है एक साइड से दूसरी साइड में जाए, और जो आपका ब्लोअर है जब हवा आगे की साइड फेंकेगा तो वो आवाज़ नहीं करेगा, बिल्कुल ही साइलेंटली आवाज़ को जो एयर है उसको आगे फेंकेगा। तो ऐसे हम सर्विस करते हैं।